الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وآل النبي وأصحابه وذرياته أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا صدق الله العظيم. معزز و مکرم سامعین کرام اور طلبہ عزیز، اللہ تبارک و تعالی انسانوں کے زندگی گزارنے کے لیے جتنی چیزوں کی ضرورت انسانوں کو اس دنیا میں پڑ سکتی ہے، اللہ نے ان تمام نعمتوں کا انتظام فرمایا ہے. بعض ایسی نعمتیں اللہ کی ہیں جس کی انسان کو ہر آن ضرورت ہے اور اس کی ضرورت بہت عام ہے. اللہ نے ایسی نعمتوں کو اپنے کنٹرول میں، اپنے قبضے میں رکھا ہے، جیسے ہوا، پانی، یہ اللہ کے قبضے میں ہے. انسان کے بس میں ہوا چلانا نہیں ہے، اور اگر ایک آن کے لیے ہوا بند ہو جائے تو انسان کی زندگی وہیں پر رک جائے گی. یا بغیر آکسیجن اور بغیر ہوا کے انسان اس دنیا میں زندہ نہیں رہ سکتا. تو اللہ نے اپنی قدرت سے ہر جگہ ہوا کا ایک انتظام کر رکھا ہے. اسی طرح پانی، یہ انسان کی بنیادی ضرورت کی چیز ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے پانی کا ہر جگہ اس طرح انتظام فرمایا ہے کہ انسان اپنی طاقت اور قوت سے پانی کو نہیں نکال سکتا ہے. سورہ تبارک کے آخر میں اللہ نے فرمایا ہے کہ اگر اللہ زمین میں پانی نیچے لے کر چلے جائے تو کون ہے جو اس کو اوپر لا سکے. تو بہرحال یہ تو ایسی چیزیں ہیں جو انسان کی بنیادی ضرورت کی چیزیں ہیں اور بہت عام ہیں. اللہ نے ان کو اپنی قدرت اور قوت میں رکھا ہے. اور کچھ چیزیں ایسی ہیں وہ بھی انسان کے لیے ضروری ہے، جیسے کھانا، کھانے کی چیزیں، دوائیاں، غذا اور دوا سے متعلق جتنی چیزیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ اس طرح اس کا نظام بنائے ہیں کہ اس میں اللہ کی قدرت کا تو پورا دخل ہے ہی، مگر انسان کی محنت کی بھی اس میں ضرورت پڑتی ہے. چنانچہ ہمارے کسان، مزدور لوگ زمین سے اناج گلہ اگانے کے لیے محنت کرتے ہیں. ان کسانوں کا پورے جو ہے انسانوں پر اور جانوروں پر بھی ایک بہت بڑا احسان ہے کہ ان حضرات کی محنتوں سے، ان حضرات کی مشقتوں سے، ٹھنڈی گرمی کے موسم میں ہر طرح کی مشقتوں کو برداشت کر کے وہ زمین سے اناج اگاتے ہیں، غلہ اگاتے ہیں، اور وہی جانوروں کی بھی پرورش کرتے ہیں جس سے دودھ وغیرہ اور جو ہے گوشت وغیرہ کا انسان کے انتظام ہوتا ہے. یہ چیزیں ایسی ہیں جس میں انسان کی بھی کچھ محنت کا دخل ہے، جس کو آپ روزی کہہ لیجئے. روزی تو اللہ نے اپنے ذمہ لیا ہے،
और अल्लाह ही अपनी कुदरत से रोजी का इंतजाम करते हैं, मगर इंसानों को भी कुछ मेहनत की जरूरत पड़ती है। फिर रोजी के अल्लाह ने जो असबाब बनाए हैं, अल्लाह ने तमाम इंसानों के लिए तो एक ही सबब रखा है, लेकिन मुसलमानों के लिए अल्लाह ताला ने चार असबाब बनाए हैं रोजी हासिल करने के। इसलिए दुनियावी मालो मता और रोजी से मुताल्लिक चीजें ये मुसलमान ज्यादा हासिल कर सकते हैं गैरों के मुकाबले में। तमाम इंसानों के लिए अल्लाह ने एक ही रास्ता इख्तियार अता फरमाया है कि आदमी मेहनत करे, किसी भी लाइन से सबब इख्तियार करे, वसीला इख्तियार करे, तो अल्लाह उनको रोजी देते हैं। अल्लाह ने उसका भी हुक्म फरमाया है कुरान करीम में, इज़ा कुज़ियतिस सलाह फंतशिरु फिल अर्ज वब्तगु मिन फज़लिल्लाह, जब नमाज पढ़ लिए तो अब जमीन में फैल जाओ, अल्लाह की रोजी तलाश करो, चाहे दुकानदारी के जरिया हो या जो है नौकरी के जरिया हो, खेती बाड़ी के जरिया हो, मेहनत मजदूरी के जरिया हो, ये भी एक जरिया है रोजी हासिल करने का। अल्लाह ने इसका भी हुक्म फरमाया है, लेकिन इस पर अल्लाह ने वादा नहीं किया कि तुम दुकान खोलोगे तो तुमको रोजी मिलेगी ही, इसका अल्लाह के ने वादा नहीं फरमाया। ऐसा हो सकता है कि आदमी दिन भर दुकान में बैठकर खाली हाथ शाम को घर वापस आए, क्योंकि अल्लाह का कोई वादा नहीं। लेकिन अल्लाह की सुन्नत, अल्लाह का यह तरीका है कि अल्लाह किसी की मेहनत को जाया नहीं करते। जो जिस लाइन से मेहनत करता है, मुशक्कत उठाता है, अल्लाह ताला उस लाइन से उसको फल भी देते हैं। एक आदमी दुकान खोलता है तो अल्लाह कस्टमर और ग्राहक भी उनके पास भेजते हैं। एक आदमी मेहनत करता है, खेती करता है, तो अल्लाह उस जमीन से गल्ला उगा भी देते हैं। लेकिन ये अल्लाह का एक फजल है, अल्लाह का कोई वादा नहीं। तो रोजी हासिल करने का एक सबब तो ये है कि आदमी दुनिया के असबाब वसाइल को इख्तियार करे, मगर इस पर अल्लाह का वादा नहीं। और ये सबब आम है, इस सबब से अल्लाह ताला हर बंदे को रोजी देते हैं, चाहे वो अल्लाह का दोस्त हो या दुश्मन हो, चाहे वो मोमिन हो या काफिर हो, जो भी मेहनत करता है उनको अल्लाह ताला जरूर फल देते हैं। एक अल्लाह का दुश्मन, अल्लाह को गाली देने वाला भी अगर जमीन में अनाज और जो है पौधा लगाता है, बीज बोता है, तो उनको फल मिलता है। लेकिन तीन और असबाब हैं जो अल्लाह ने मोमिनीन के लिए खास तौर से बयान फरमाए। उनमें से एक सबब है इस्तिग़फ़ार, अपने गुनाहों पर नदामत के साथ अल्लाह से गुनाहों पर माफी मांगना। जाहिर है अंबिया के अलावा तमाम इंसान गुनहगार हैं, कोई मासूम बेगुनाह नहीं है, और अंबिया किराम भी मासूम हैं, इसका मतलब सगाइर और कबाइर से मासूम हैं, भूल चूक अंबिया किराम से भी हुए हैं, चुनांचे अंबिया किराम भी इस्तिग़फ़ार किया करते। तो अल्लाह ताला ने रोजी का एक सबब इस्तिग़फ़ार को रखा है। चुनांचे कुरान करीम में अल्लाह ने इस्तिग़फ़ार पर बहुत सारे वादे फरमाए, फकुलतुस्तग़फिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा, अपने रब से माफी तलब करो, रब तो बहुत माफ करने वाला है। गुनाहों का आदमी समंदर जमा कर ले तो अल्लाह की एक कतरा रहमत और मगफिरत उन तमाम गुनाहों के धोने के लिए काफी। 99 आदमी को कत्ल करने वाला भी अल्लाह के सामने, अल्लाह के रास्ते में निकलता है अगर माफी के लिए, और उसी रास्ते में उनकी मौत हो जाती है, तो भी अल्लाह ताला उनको बख्श देते हैं, उनको माफ कर देते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने जो है कातिल हमजा सैयदुश्शुहदा, अल्लाह के रसूल के चचा, उनको जिसने कत्ल किया उनको भी सहाबी रसूल बना दिया। इकरिमा जो नबी का दुश्मन था उनको सहाबी रसूल बना दिया। तो ये अल्लाह तबारक व ताला बहुत माफ करने वाले, इन्नहु काना गफ्फारा, तो गुनाह भी माफ फरमाएंगे। व युरसिलु समा अलैकुम मिदरारा, और तुम्हारे ऊपर अल्लाह ताला मौसलाधार बारिश भी बरसाएंगे, यानी तुम्हारे नफा के लिए बारिश होगी। जब तुम्हारे खेतों और तुम्हारे पौधों और तुम्हारे दरख्तों को बारिश और पानी की जरूरत होगी, अल्लाह ताला उस वक्त बारिश बरसा देंगे।
तो ये जो है अल्लाह तबारक व ताला वक्त पर बारिश बरसाएंगे, युरसिलु समा अलैकुम मिदरारा वो युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन। और आगे तो अल्लाह ने सरीह वादा फरमा लिया कि जो है अगर तुम इस्तिग़फ़ार करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेंगे माल देकर, औलाद देकर, औलाद को तुम्हारे लिए नफा बख्श बनाएंगे, औलाद के रास्ते से भी माल आएगा और अल्लाह ताला तुमको माल देकर भी तुम्हारी मदद करेंगे और अल्लाह ताला तुम्हारे लिए बागात तैयार करेंगे, तुम्हारे लिए नहरें बहा देंगे। तो अल्लाह ताला ने इस्तिग़फ़ार में इतने वादे फरमाए, ये तमाम चीजें रोजी से मुताल्लिक हैं कि बागों का जो है पैदा करना, नहरों का बहना, वक्त पर बारिश होना, आदमी का औलाद नेक सालेह मिलना, औलाद के जरिया से आदमी को सहारा मिलना और फिर मालो मता के जरिए अल्लाह की तरफ से जो है मदद होना, ये सब जो है रोजी से मुताल्लिक चीजें। तो अल्लाह ने रोजी का पर इस्तिग़फ़ार पर भी रोजी का वादा फरमाया। तो रोजी कमाने का जो है ये इस्तिग़फ़ार जो जरिया है ये सिर्फ मोमिनीन के लिए, जाहिर है मोमिनीन ही के इस्तिग़फ़ार को अल्लाह कबूल फरमाते। कुफ्र के साथ कोई गुनाह से माफी मांगे, अल्लाह का इनकार भी करे तो उनको माफ नहीं किया जाएगा, माफ उन्हीं को किया जाएगा जो अल्लाह का मुती और फरमा बरदार ईमान वाला। तो इस्तिग़फ़ार रोजी कमाने का एक ऐसा सबब है जो मोमिनीन के लिए खास है और इस सबब पर अल्लाह ने वादा फरमाया है कि तुम इस्तिग़फ़ार करोगे तो मैं जरूर तुमको रोजी दूंगा और रोजी ही नहीं दूंगा बहुत कुछ दूंगा। ये अल्लाह तबारक व ताला का इस पर वादा है। इसी तरह तीसरा सबब जो मोमिनीन ही के लिए खास है वो नमाज की पाबंदी और नमाज की दावत, इस पर भी अल्लाह ने रोजी का वादा फरमाया है। وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى۔ अपने नबी को खिताब फरमाते हैं कि आप अपने घर वालों को, अपने करीब वालों को नमाज का हुक्म कीजिए, नमाज की ताकीद कीजिए और वस्तबिर अलैहा खुद भी नमाज का पाबंद बनिए। ला नसअलुका रिज़्क़ा हम आपको रोजी नहीं कमवाना चाहते हैं आपसे, नहनु नरज़ुकुका अल्लाह फरमाते हैं हम आपको रोजी देंगे। जाहिर है ये खिताब करके सिर्फ हमारे और आपके आका और मौला जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, मर कुरान तो कयामत तक के लिए तमाम जो है मुत्तकीन के लिए हिदायत है। इसलिए ये खिताब अल्लाह के रसूल को है मगर हम सबको अल्लाह के रसूल के वास्ते से खिताब है। अल्लाह फरमाते हैं कि नमाज की पाबंदी और नमाज की दावत पर हम तुमको रोजी देंगे, तो इस पर भी अल्लाह का वादा है रोजी का। और चौथा सबब अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बयान फरमाया, तक्वा। मन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा वयरज़ुकहु मिन हैसु ला यहतसिब। कि जो आदमी तकवा की जिंदगी अख्तियार करेगा, गुनाहों से बचकर जिंदगी गुजारेगा, परहेजगारी की जिंदगी गुजारेगा, अल्लाह फरमाते हैं कि उनके लिए हम जो है मुश्किलात से निकलने का रास्ता बनाएंगे। मन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, मखरज कहते हैं रास्ते को, निकलने के की जगह को, मुश्किलात से निकलने के लिए हम रास्ता निकालेंगे। और यरज़ुकहु मिन हैसु ला यहतसिब, तकवा पर अल्लाह ने अजीब वादा फरमाया कि रोजी देंगे और कहां से देंगे, कि ना ऐसी जगह से देंगे जो तुम्हारे वहम गुमान में भी नहीं होगा कि जो है तुमको रोजी यहां से मिलेगी। हमारा दिमाग, हमारी अकल, हमारा जहन तो महदूद जगहों पर चक्कर लगाती है। अगर किसी को कुछ मिल जाए तो हमारा जहन फौरन खट से कहीं एक जगह चला जाता है, दूसरी जगह चला जाता है कि हाँ यहीं से मिलेगा। मगर अल्लाह फरमाते हैं कि नहीं, हम ऐसी ऐसी जगह से तुमको रोजी पहुंचाएंगे कि तुम्हारे वहमो गुमान में भी नहीं। हजरत अकदस मौलाना रशीद अहमद गंगोही नव्वर अल्लाह मरकदहू के पास के खानका में, मदरसे में, गंगोह में जो है अंग्रेज की तरफ से एक सीआईडी आया, जासूस आया, कई दिन तक मुरीद बनकर, तालिब इलम बनकर जो है वहां रहा। उसके बाद उनको एक चीज समझ में नहीं आई और उसने सोचा
कि इसका पता डायरेक्ट हजरत जी ही से जो है मालूम हो सकता है। चुनांचे वो तन्हाई में हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात किया और मुलाकात करके उसने कहा कि मैं जो है CID हूं, जासूस हूं, हुकूमत की तरफ से आया हूं, आपके यहां के बारे में जो है हुकूमत को खतरा है कि कहीं यहां पर हुकूमत के खिलाफ आप तो कोई प्लान नहीं बना रहे हैं, आपके पास बहुत लोगों का आना जाना है, तो हम जो एक हफ्ता तक आपके यहां रहे और हमने ये रिपोर्ट तैयार किया कि हुकूमत के खिलाफ यहां कुछ भी नहीं हो रहा है, हुकूमत को यहां से कोई खतरा नहीं है, हुकूमत तो हमारी जमीन के ऊपर आसमान से नीचे है, मगर यहां तो आसमान से ऊपर और जमीन से नीचे की गुफ्तगु होती है, जमीन से ऊपर आसमान से नीचे की कोई गुफ्तगु ही नहीं है, इसलिए जहां हमारी हुकूमत है वहां से इनको कोई मतलब नहीं, पर जहां से इनको मतलब है वहां हमारी हुकूमत नहीं, लिहाजा हमने आपका यह रिपोर्ट लिखा है, लेकिन हमको ये भी जिम्मेदारी दी गई है कि आपके यहां जो सैकड़ों हजारों लोग आते हैं जाते हैं, इतने लोगों के अखराजात कहां से आपके पास आते हैं, ये मुझको सुराग नहीं मिल सका कि आखिर ये खर्चा अखराजात कहां से आते जाते हैं। तो हजरत ने उनको बताया, कोई मुसलमान तो था नहीं कि कहते अल्लाह चलाता है, इसीलिए उनको हजरत ने फरमाया कि असल में अखराजात जो यहां के हैं ये मुख्तलिफ जगह से लोग भेजते हैं, आसाम से, बंगाल से, गुजरात से, महाराष्ट्र से, केरल से, जो है उस जमाने में कराची से, लाहौर से, हर जगह से लोग भेजते हैं, और मेरे पास हर दिन इतना मनी ऑर्डर आता है, उस जमाने में डाकखाना मनी ऑर्डर से जो है पैसा भेजा जाता था। उस CID ने कहा कि जो है लोग आपको इतने दूर दराज से मनी ऑर्डर के जरिए क्यों पैसे भेजते हैं, हजरत ने फरमाया कि ये तो मैं नहीं बता सकता है, ये तो उन लोगों को से मालूम करना पड़ेगा जो भेजते हैं, जाहिर है एक आदमी ने मुझे कुछ हदिया दिया, अब कोई मुझे पूछ रहा है क्यों उसने दिया, तो मैं कहूंगा भाई मुझे क्या पता क्यों दिया, उनसे पूछो वो क्यों दिया, तो हजरत ने फरमाया ये तो मुझे नहीं मालूम, ये तो वही लोग बताएंगे, अगर आप जो है चाहें तो आज आपको मैं मनी ऑर्डर दिखवा दूं। उसने कहा ठीक है देख लूंगा। चुनांचे इतना मनी ऑर्डर आया हुआ था मुख्तलिफ सूबों से, हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से, जो है उन्होंने एक निगाह मनी ऑर्डर देखा कि वाकई इतना मनी ऑर्डर आया है, और पूरे हिंदुस्तान से, उस वक्त के हिंदुस्तान में बांग्लादेश और पाकिस्तान भी शामिल था, तो ढाका से, जो है सिलहट से, और उधर कराची से, लाहौर से, आसाम से, बंगाल से, गुजरात से, हर जगह से मनी ऑर्डर आया है। उन्होंने कहा हाँ मैं तो ये तो देख लिया कि मनी ऑर्डर आपके पास बहुत आए हैं, लेकिन ये मुझे तो मालूम करना जरूरी है कि आखिर लोग क्यों आपको ये पैसे भेजे हैं। हजरत ने फरमाया एक काम करो, ये जितने मनी ऑर्डर हैं मैं सबका पता तुमको दे देता हूं कहां कहां से आया है, एक दिन दो दिन के मनी ऑर्डर का तुम पता लो और फिर चक्कर लगाओ, जाओ लाहौर, जाओ सिलहट, जाओ जो है ढाका, वहां से पता लगाओ कौन आदमी भाई भेजने वाला है, पता से तो मालूम हो जाएगा। उन्होंने कहा कहां कहां मैं चक्कर लगाते रहूंगा। है हजरत ने फरमाया कि फिर मेरे पास इसका कोई जवाब नहीं। उन्होंने कहा ठीक है कोई बात नहीं, मैं दो दिन और आपके यहां रहना चाहता हूं। हजरत ने फरमाया खुशी से रहो। वो दो दिन और रहा, जाने के वक्त फिर हजरत से मुलाकात करने आया, और उस जमाने में जो है उस CID ने 400 रुपया दिया, कहा ये 200 रुपया आपके मेहमानों के लिए खर्चा के लिए, और 200 रुपया आपको हदिया गिफ्ट ये आपके लिए। हजरत ने फरमाया कि नहीं इसकी जरूरत नहीं। उन्होंने कहा नहीं हजरत कबूल फरमा लीजिए। हजरत ने कहा ठीक है भाई कबूल है, लेकिन एक बात बताओ कि तुम दे क्यों रहे हो, ताकि आइंदा कोई CID आए तो तुम्हारा वही सवाल करे जो तुमने दो दिन पहले किया था कि लोग क्यों देते हैं, तो मैं तुम्हारा ही जवाब उनको बता दूंगा। तो उन्होंने कहा हमारा आत्मा, हमारा अंदर हमको मजबूर किया। तो कहा बस समझ में आ गया। कहां समझ में आ गया, देखिए अल्लाह ताला कैसी कैसी जगह से रोजी पहुंचाते हैं। जो हजरत के यहां CID गिरी करने के लिए, जासूसी के लिए आया था, जिनको इसी पर इश्काल था कि ये अखराजात कहां से चल रहे हैं, अल्लाह ने उन्हीं के जरिए उनको जवाब दिला। उस जमाने में 400 रुपया इस जमाने का
4000 के नहीं 50000 के बराबर। तो लिहाजा मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह ने रोजी के चार असबाब बयान किए हैं। एक असबाब तो वो है जो हम भी इख्तियार किए हुए हैं, अल्लाह के दुश्मन भी इख्तियार किए हुए हैं, वो सबब भी हलाल तरीके पर इख्तियार करने का अल्लाह का हुक्म है, लेकिन अल्लाह का वादा नहीं है कि उस सबब के जरिया से, उस वसीला के जरिया से रोजी मिल ही जाएगी। लेकिन मुसलमानों के लिए खास तौर से अल्लाह ने तीन असबाब रोजी के और भी बयान किए हैं जो मुसलमान ही इख्तियार कर सकते हैं, और उस पर अल्लाह का वादा है। कुरान ने चैलेंज और जो है बिल्कुल ऐलान के साथ कुरान में सराहतन जो है अल्लाह ने फरमा दिया कि इस्तिग़फार पर भी अल्लाह का वादा है रोजी का, नमाज की पाबंदी और नमाज की दावत पर भी अल्लाह का वादा है, और तक्वा की जिंदगी, गुनाहों से बचकर परहेजगारी की जिंदगी पर भी अल्लाह का वादा है कि अल्लाह जरूर रोजी देगी। अफसोस की बात है कि हम इस कुरान के मानने वाले, इस कुरान के पढ़ने वाले, लेकिन जिस सबब पर अल्लाह का वादा नहीं, हम उस सबब पर तो जो है जिंदगी खपा देते हैं, उस सबब पर यकीन बनाए हुए हैं। और जिन तीन असबाब को अल्लाह ने खास तौर से अपने नेक बंदों, अपने मानने वाले बंदों के लिए कुरान में बयान फरमाया है, आज हम उससे गाफिल हैं, हमें मालूम भी नहीं। इसलिए हमें चाहिए कि हम अपनी जिंदगी नमाज की पाबंदी और दूसरों को नमाज की दावत के साथ गुजारें, और हमेशा गुनाहों पर नदामत के साथ अल्लाह से माफी मांगें, और तकवा की जिंदगी, शरीयत और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तो कोशिश करें। अल्लाह तबारक व ताला हम सब के साथ खैर का मामला फरमाए। लॉकडाउन की वजह से जो माली एतबार से हमारे अंदर परेशानियां आई हैं, वो एक सबब के लाइन से, एक रास्ते से वो परेशानियां आई हैं, उस रास्ते पर हमने भरोसा कर रखा है। लेकिन तीन रास्ते और हैं, इंशाअल्लाह उन रास्तों को अगर हम इख्तियार करेंगे तो ये सब परेशानियों का हल हमारे लिए इन तीन रास्तों में अल्लाह ने रखा है। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।